पिछली बार मेरी जान जाते जाते बची और फिर ये नया काम दे दिया। पहले इनाम दो। ओह, ठीक है, मैं देती हूँ इनाम का मौका। हमारी टीम में से जो भी इस डेविल को मारेगा जीत जाएगा और उसे मेरी तरफ से गाल पर मिलेगी एक किस। मुझे कोई किस विस नहीं चाहिए। तुम बिल्कुल फिक्र मत करो, मुझे मोटिवेशन पहले ही मिल गया है। ओह, अच्छा। तो सुनो, अगर तुमने डेविल को मारा डंजी